आज आप लोग के लिए दोस्तों लेकर आ चुके हैं बेहतरीन क्वालिटी में डव, क्रीम डव है, वाइट डव है दोस्तों। जिस भी भाई को चाहिए वीआईपी पेट शॉप मुबारकपुर आजमगढ़ अली नगर चौराहा पे आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। फुल्ली एक्टिव और बेहतरीन क्वालिटी में डव है दोस्तों। इसमें क्रीम डव है और आपको वाइट डव मिल जाएगा। बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी में है। सारे बर्ड बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हैं, आप लोग देख सकते हो दोस्तों। बर्ड या पैरेट या कैट या डॉग से संबंधित किसी टाइप का फूड या आप लोग को कोई भी दवा ववा चाहिए तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। हर चीज़ की सुविधा उपलब्ध है दोस्तों।